दोस्तों DJ.com पर आपका स्वागत है। और आज सरायकेला में गणेश पूजा का आपका विसर्जन है। तो अभी हम लोग जय भोले के पास आए हुए हैं। वो अभी डीजी चालू कर चुके हैं। अभी साउंड चेक होगा, आपको दिखा दे रहे सेटअप भी और अब आपको साउंड चेक भी। तो चलते हैं उधर आगे की ओर। तो अभी 10 बेस बिन के साथ है और ट्विटर आपका लगा हुआ है, आप लोग देख लीजिए खुद से। और यहाँ पे 5 सारपी लगा हुआ है और आपका फार लाइट भी और 6 ट्विटर है और 2 नीचे में रखा हुआ है। इस सबको भी ऊपर लगाएगा शायद, अगर ज़्यादा हाइट हो जाने से फिर तार में भी दिक्कत होगा। और सरायकेला का मेन टाउन के अंदर ही हो रहा है। सरायकेला के अंदर जो टाउन एरिया है उसी के अंदर हो रहा है। और यहाँ के सरायकेला के जितने भी जय भोले के फैंस हैं तो आप लोग विसर्जन में आके रोड शो देख सकते हैं। और जय भोले का जो बेस्ट फील है वो आप एंजॉय कर सकते हो। तो 2 ट्विटर अभी लग रहा है। अभी फिलहाल सिर्फ बेस विन चेक हो रहा है। और गाइस यहाँ पे साउंड चेक करते करते यहाँ पे गिलास घर थोड़ा सा यहाँ पे पब्लिक थोड़ा भड़क गया है। उनका घर में गिलास सब हिल रहा बोलता है। थोड़ा सा सी साउंड चेक कर रहा था तो भड़के हुए हैं भैया। तो बस अभी शायद चेक नहीं करेगा यहाँ पे गिलास उलास हिला दे रहा थोड़ा साउंड में ही। तो यहाँ से निकलने के बाद शायद चेक करेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आप लोग इसको शेयर कर दीजिएगा।